विग्न हरन मंगल करन करलो इने प्रणाम केवल प्रणाम करने से करे पूरे काम भगवान गणेश की जय हो आईए सुनते हैं मार्ग शिष किष्ण पक्ष गणेश चतुर्थी ब्रत कथा महराज दसरत की कथा एक बार मा पार्वती जी ने गजानन से पूछा कि अगहन मास की किष्ण चतुर्थी को किस गणेश की पूछा किस धंग से करनी चाहिए गणेशी ने माता जी से कहा कि ही माता अगहन मास में पहले कही गई बिदी से ही गजानन नाम गणेश की उपासना करनी चाहिए इसके बाद अर्ध देना चाहिए सारे दिन ब्रत करके पूजन के बाद ब्रह्मन को भोजन कराकर जौव, चावल, चीली, तिल और घी की समगरी बनाकर हवन कराए तो वह अपने दुश्मन को अपने वश्मे कर सकता है इस बारे में हम आपको एक पुरानी कथा सुनाते हैं प्राजीन काल में तेता युग में महराज दसरत नामक एक राजा हुए थे वी राजा शिकार के बहुत ही शौखिन थे एक बार भूल से उन्होंने स्रमन कुमार नामक एक ब्रामन का शिकार करने में बद कर दिया उसके माता पिता अंधे थे उन्होंने राजा दसरत को श्राब दे दिया, कि जिस तरह हम पुत्र के व्योग में मर रहे हैं, उसी तरह तुम भी एक दिन पुत्र के व्योग के कारण मृत्य को प्राप्त होगे, इस श्राब के कारण राजा बहुत चिंतित हुई, उन्होंने पुत्रे श्ठिस यग्य इस श्राप के कारण राजा बहुती चिंतित हुई और उन्होंने पूत्र के लिए यग्य करवाया। इस यग्य के कारण जगदिश्वर स्री राम ने चार भुजाओं वाले रूप में अवतार लिया। रामर ने सीता का हरण कर लिया। सीता जी के हरण होने के दुख में भगवान राम ने पंचवटी को छोड़ दिया। और रिश्य मुख परवत पर जाकर सुग्रीव से मितरता की। इसके बाद हनुमान आदिवानर सेना सीता जी की तलाश में लग गए। ढूरते ढूरते वा वानरों को देखकर पूछा कि तुम कौन हो? इस वन में कैसे आए हो? किसने तुमें भेजा है? संपाती के ऐसा पूछने पर वानरों ने कहा कि महराज दसरत के पुत्र श्री राम जी, सीता और लक्षमर सहित दंडक वन में आए हैं। वन में उनकी पतनी सीता का हरण कर लि स्री राम चन जी के भक्त और सेवक होने के कारण हमारे भी मित्र हो? माता जानकी को किसने हरा है? और वे कहा है? इसका मुझे पता है. सीता जी के लिए मेरे छोटे भ्राता जटायू ने भी अपने प्राणों की बली दे दी है. भगवान श्री राम जी को इसमरन कर यहां से कुछ दूरी पर समुद्र है. उसके उस पार राक्षसों की नगरी है. उस नगरी में शीशन के ब्रक्ष के नीचे मा सीता को रखा है. रामन द्वारा हरन की गए सीता भी मुझे अभी दिख रही है. मैं आपको सत्य बता रहा हूँ. समस्तवानरों में केवर हन्व हन्वान जी ही परंबल साली है. इस दिए उन्हें वहाँ जाना चाहिए. वे ही अपने बल से समुद्र को पार कर सकते हैं. अन्य कोई इसको पार नहीं कर सकता है. समपाती की बात को सुनकर हन्वान जी ने पूछा कि है समपाती इस विसाल समुद्र को मैं कैसे लान सकता हू जब यह सब बानर समुद्र को पार नहीं कर सकते तब मैं अकेला समुद्र को कैसे पार कर सकता हूँ स्वी हनवान जी की बात को सुनकर संपाती ने कहा है सखा आप संकट ना सक गणेश चतूर्थी का ब्रत करें इस ब्रत के प्रभाव से आप कुछ ही छण में सागर को पार कर लेंगे संपाती के कथन अनुसार हनवान जी ने संकट चतूर्थी के ब्रत को किया है अचल सुते इसके प्रभाव से कुछ ही छण में हनवान जी सागर को लांग गए इस संसार में इस ब्रत के समान आने कोई ब्रत सुख दायक नहीं है भवान श्री कृष्ण कहते हैं यहे धर्म राज युदिश्टी जी आप भी इस ब्रत को करें इस ब्रत के करने से आप सिग्रही अपने शत्रों को पराजित कर समस्त राजिके स्वामी बनेंगे देवकी नंदन स्री कृष्ण के बचनों को सुनकर युदिश्टी जी ने गणेश चतुर्थी का ब्रत किया और इस ब्रत के परिणाम सरूप वे अपने शत्रों को परास्त कर राजिके स्वामी बन गए भगवान श्री कृष्ण की जय हो भगवान गणेश की जय हो मा पार्वती की जय हो भगवान श्री हली विष्णू की जय हो किर्पिया कमेंट बॉक्स में भगवान गणेश की जय हो अवसे ही लिग दीजेगा वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सकाइब करिएगा, बेल आइकन दवाना ना भूलिएगा भगवान स्री गणेश की जै हो, ओम गणगणपते नम आईए सुनते हैं भगवान स्री गणेश की गणेश चालीशा जै गणपति सद गुण सदन, कवी वर बदन किरपाल, वीगन हरन मंगल करन, जै जै गिर जालाल जै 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 गणपति गण राजू, मंगल भरन करन सुब काजू, जै गज बदन सदन सुखदाता, विश्रुबि नायक बुद्धी विधाता वक्रतुंड सुचि सुन्ड सुहावन, तिलक त्रिपुंड भालमन भावन, राजित मणी मुक्तन उर्माला, सुवनम कुट शिर नैन विशाला, पुस्तक पाणी कुठालती शूलम, मोदक भोग सुगंधित फूलम सुन्दर पीतां बरतन साजित, चरण पादुका मुनी मन राजित, धन शिव सुवन सडानन माता, गोरी ललन विश्रु विख्याता, रीद सीधितव चमर सुधारे, मूसक वाहन सोहत द्वारे, कहो जन्म सुभ कथा तुमारी, अति सुचि पावन मंगल कारी, एक समेगिरी राज कुमारी, पूत्र हे तु तब कीनियों भारी, भयो यग जब पून अनूपा, तब पहुँचे तुम धर द्विज रूपा, अति थि जान के गोरी सुखारी, बहुबिद सीवा करें तुमारी, अति प्रसन है तुम वरदीना, मात पुत्र हित जो तब कीना, मिलें पूजित प्रतम रूप भगवाना, असकही अंतर ध्यान रूप है, पलना पर बालक सुरूप है, बनिश सुरुदन जवें तुम ठाना, लखी मुख सुक ने गोरी समाना, सकल मगन सुक मंगल गावई, नवते सुरन सुमन बरसावई, संभ उमा बहुदान लुटावई, अति आनंद मंगल साजा, देखन भी आये शनी राजा, निज अव गुण गुणी सनीमन माही, बालक देखन चाहत नाही, गिरिजा कचुमन भेद बढ़ायो, उत्सो मोरन शनी तुम भायो, कहन लगे सनीमन सकुचाई, का कर्याउ सिसु मोही दिखाई, नही विश्वास उम उर्भय हो, सनी सो बालक देखन कैयो, पड़त ही सनी द्रग कोण प्रकासा, बालक सिर उड़ कैयो अकासा, गेजा गिरीवी कल है धरनी, सो दुख दसा गयो नहीं बरनी, हाहा कार मचियों कैलासा, सनी कीनेव लगी सुत को नासा, तुरत गरुड चरी विश्व सिधाई, के धर उपर धारेव, प्राण मंत्र पढ़ी संकर डारेव, नाम गणेस संभूतव कीने, प्रथम पूझे बिदी निधिवर दीने, उद्धि परीक्ष जव शिव कीना, प्रीत वीकर प्रदिक्षणा लीना, चले सधानन भरम भुलाई, रची बैठ तुम बुद्धी उप चर्ण मात्पित के धर लीने, दिन के साथ प्रतिक्षण कीने, धनी गणेस कही सिव ही हर से, नवते सुरन सुमन बहु बर से, तुमरी महिमा बुद्धी बढ़ाई, सेस सहस मुक सके नगाई, महमत हीन मलीन दुखारी, करह कौन विदी विने तुम्हारी, भजत राम अब प्रहुदया दीन पर कीजे, अपनी शक्ति भक्ति कुछ दीजे, दुहा, सी गणेस यह चालीसा, पाट करें धर ध्यान, नितनव मंगल ग्रह बसें, लहे जगत सनमान, संबंध अपने सहस्त दस, रिसी पंच मीदिनेस, पूरण चालीसा भयो, मंगल मूर्ति गणेस, भवान सी गणेसी की आड़ती, जै गणेस, जै गणेस, जै गणेस देवा, माता जाकी पारवती पिता महा देवा, एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक पर सिंदूर सोहे मूस की सवारी, जै गणेस, जै गणेस, जै गणेस देवा, माता जाकी पारवती पिता महा अंधन को आख देत कोलिन को काया बाजन को पूत्र देत निर्धन को माया जैगनेस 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 देवा मताजा की पार्वती पिता महादेवा हार चड़े फूल चड़े और चड़े मेवा लटुन का भोग लगे संत करे सेवा जैगनेस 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 देवा मताजा की पार्वती पिता महादेवा देनन की लाज रखो संभू सुत्ते वारी काम ना को पूरा करो जगे बली हारी जैगनेस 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 देवा मताजा की पार्वती पिता महादेवा जै कनेस, जै गनेस, जै गनेस देवा, माता जाकी पारवती, पिता महादेवा भगवान श्री गणेस की जै हो, माता पार्वती की जै हो, भगवान भोले संकर की जै हो, सभी दिविरिश्यों की जै हो, सभी द्रश्य रिश्यों की जै हो, सभी आद्रश्य रिश्यों की जै हो, सभी देवी देवताओं की जै हो, जै हो, जै हो